अंजार जनता न्यूज फक्त बातमीच नाही तर बातमीचा पाठलाग कोरेशी समाजाच्या राज्यस्तरीय शिष्टमंडळाने केंद्रीय रस्ते वाहतूक मंत्री नितीन गडकरी यांची नुकतीच भेट घेतली या भेटीत त्यांनी आपल्या व्यवसायाशी संबंधित वाहतूक कायद्यांमुळे येणाऱ्या समस्यांवर सविस्तर चर्चा केली कुरेशी समाजाचा व्यवसाय मुख्यत्वे मांस आणि संबंधित उत्पादनाशी निगडीत आहे या व्यवसायात वाहतूक हा एक महत्त्वाचा भाग आहे शिष्टमंडळाने गडकरींना सांगितले की वाहतूक कायद्यातील काही तरतुदींमुळे त्यांना अनेक अडचणी येत आहेत या अडचणींमुळे त्यांच्या व्यवसायावर नकारात्मक परिणाम होत आहे त्यांनी विशेषतः वाहतुकीच्या नियमांमधील काही गुंतागुंतीच्या बाबी आणि परवान्यांशी संबंधित समस्यांवर भर दिला त्यांनी या कायद्यांमध्ये काही सुधारणा करण्याची मागणी देखील केली जेणेकरून त्यांचा व्यवसाय सुरळीतपणे चालू शकेल केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी यांनी शिष्टमंडळाचे म्हणणे शांतपणे ऐकून घेतले त्यांनी कुरेशी समाजाला भेडसावणाऱ्या समस्यांबाबत सहानुभूती दर्शवली त्यांनी शिष्टमंडळाला आश्वासन दिले की त्यांच्या अडचणींवर आठ दिवसात तोडगा काढण्यासाठी प्रयत्न केले जातील यासाठी गडकरींना संबंधित अधिकाऱ्यांशी चर्चा करून या समस्यांवर कायदेशीर आणि व्यावहारिक उपाय शोधण्याचे निर्देश दिले आहेत त्यांच्या या आश्वासनामुळे कुरेशी समाजात एक सकारात्मक वातावरण निर्माण झाले आहे प्रेसिडेंट ऑल इंडिया जनतुल खोरे शैक्षणिक कमेटी और मेरे साथ महाराष्ट्र के सदर मोहतरम जनाबीसा कुरेशी साहब और यूथ प्रेसिडेंट महाराष्ट्र कलीम कुरेशी साहब और इनके साथ मेराज कुरेशी और साजिद कुरेशी और इसके साथ हमारे दिल्ली यूनिट के सदर सलीम कुरेशी साहब और हमारे हाजी खुर्शीद साहब और फेरोज कुरेशी अदर साहब यहां पर मौजूद हैं हम इस वक्त आ, नितिन गडकरी जी साहब ऑनरेबल मिनिस्टर रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज उनके यहां पर ऑफिस में बैठे हुए हैं हम लोग और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी नुमाइंदगी हम मिलजुल के सब नुमाइंदगी करें और इस नुमाइंदगी में देखिए हमारा मुद्दा यह है कि पहले जो छह जानवर का कानून है उसको बदल के सोलह जानवर तक आप लॉरी में लाने के लिए जो प्रावधान है वो हम मिनिस्टर साहब को बताए और मिनिस्टर साहब की जो टीम थी जो कानून पे काम करने वाली टीम है वो सारी टीम हमारे साथ पूरी चर्चा करी काफी देर मिनिस्टर साहब ने बातचीत की और अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि जो छह जानवर का कानून है वो हटके सोलह जानवर का कानून इंशाल्लाह करने के लिए और अपने स्टाफ को बिल्कुल मंत्री जी ने हुक्म जारी किया और मेरे पास देखिए उनका प्रायोरिटी पे ये मैटर को लेना है और आठ दिन के अंदर ये काम आ, करना है अब आप उनके पूरे स्टाफ को टीम को खालून की टीम को बता दिए और आ, एक मशवरा ये भी दिए कि जो पार्टीशन बनना है वो पार्टीशन के अंदर हमको मशवरा दिए कि आप जाके इंजीनियर से बातचीत करके उसमें जो रबर लगाने का जो पार्टीशन है इस तरीके से लगा हुआ कि उसको फिर निकालिए निकाल के आप जब वापसी में जानवर छोड़ने के बाद में आप उसमें आम लाइए या जो भी कानूनी चीज का दूसरा जो सामान है वो भी लाने का इख्तियार दिया गया पहले ऐसा नहीं था जानवरों की लारी में सिर्फ जानवर ला सकते ला, लाने का हुक्म था मगर उसको वो प्रावधान को हटा के कुछ भी लेके आ सकते ये ये कामयाबी मिली ये मिनिस्टर साहब ने तय खोल दिया और यहां पर उन्होंने स्पेशल प्रायोरिटी की बुनियाद पर यहां पर लिख भी दिए वो और मैं चाहूंगा कि हमारे ईसा फरीशी साहब इस पर कुछ आ, बात करें असल वरम्ला आज अपने जो महाराष्ट्र की जमा तो कुरेश महाराष्ट्र की तरफ से गड़गड़ी साहब से हमने टेम लेके बात किए हमारे अच्छे से बात हुई और साहब ने अपनों को ये दिया कि भाई सोलह जन पहले छह छह जन हो थे आज सोलह जिला लारी में ला सकते हैं और उसके लिए जो हमने लारे के अंदर वो रबड़ की सीट लगाना ये हमको उन्होंने किए हफ्ते में उसे और हमको विश्वासन दिया हफ्ते में हमारा सर्कुलर जारी करेंगे इनशालाइकम रू अभी हमारे ऑफिस सामने इतनी मेहनत थी और आर... यहाँ पे जो गडकरी साहब से उन्होंने टाइम लिए थे टाइम लेकर हम साथ मीटिंग करे और गडकरी साहब ने हमको बहुत अच्छे से टाइम दिए और बहुत अच्छे से बैठ के हमको समझा के बोले और हमारे जो जो मुद्दे जो उन्होंने सब सुन लिए और इन सबकी दुआ है जो मेहनत चालू थी अभी एक काम तो हो गया अपने को जो सात और आठ जनवरी की जो थी उसमें सोलह जनवरी की परमिशन मिल गई अलहमदुल्ला वो भी वो जमाने ने राइटिंग में लिख की लिए हमने राइटिंग में लिख के देने के बाद में उन्होंने बताया कि मैं आठ दिन के अंदर पूरा जी आर लिखा रहा हूँ दो अलहमदिल्ला ये बहुत अच्छे से अपना काम हो गया और यहाँ से, तो से, से दो जने और महाराष्ट्र के अंदर उनसे अलग से मीटिंग करना है इंशाल्लाह अपना पूरा मस्ला खत्म हो जाए इन जैसा गडकरी साहब ने यहाँ पे हमको राइटिंग में लिख के दिए वैसा उधर से भी लिख के लेना है अपने महाराष्ट्र से दो तीन लोग आए उनसे मीटिंग करना है और मीटिंग करके इनशाला जो भी है जितनी मेहनत करे थे उसका कुछ ना कुछ फल मिल जाएगा जनता न्यूज फक्त बातमीच नाही तर बातमीचा पाठलाग